दुनिया की 3 लावारिस पड़े हुए ट्रेन। लास्ट वाला ट्रेन के डिब्बे से तो लोगों ने ब्रिज बना डाला। नंबर 1 यूरो स्टार ट्रेन। दोस्तों इस खूबसूरत लावारिस पड़े हुए ट्रेन को देखिए, जो कि फ्रांस के एक रेलवे ट्रैक पर पड़े पड़े जंग खा रहा है। और जैसे ही लोगों को पता चला कि ये ट्रेन लावारिस पड़ा हुआ है, तो लोग इस ट्रेन को देखने के लिए दूर दूर से आने लगे और इस ट्रेन के ऊपर अपना कलाकारी दिखाने लगे। नंबर 2 अबंडन ट्रेन स्कॉटलैंड। जंगलों के बीचों बीच लावारिस पड़े हुए इस ट्रेन को देखकर आप हैरान हो जाओगे, क्योंकि दोस्तों इस पूरे ट्रेन को पटरी पर वैसे का वैसे ही छोड़ दिया गया और इस ट्रेन के कुछ डिब्बे तो पटरी से उतर चुके थे, जो कि ये ट्रेन कई सालों से ऐसे लावारिस पड़ा हुआ है। नंबर 3 ट्रेन ब्रिज। दोस्तों इस ट्रेन के डिब्बे को देखिए, जो कि जॉर्जिया की एक नदी के ऊपर ब्रिज के रूप में काम कर रहा है। और हैरानी की बात यह है कि इस ट्रेन के डिब्बे के आसपास ना तो कोई रेलवे ट्रैक है और ना ही कोई ट्रेन। तो फिर ये ट्रेन के डिब्बे आया